दुनिया के 3 सबसे बड़े झूठ सुन सको तो तभी वीडियो देखना। पहला झूठ कि इंसान दिल का अच्छा होना चाहिए, चेहरा का क्या है, लेकिन देखते सभी चेहरा ही हैं। और दूसरा सबसे बड़ा झूठ कि इंसान दिल का बड़ा होना चाहिए, पैसों का क्या है, लेकिन देखते सभी पैसे ही हैं। और तीसरा सबसे बड़ा झूठ कि जीत हमेशा सच की होती है। ना साहब, जीत हमेशा उसकी होती है जिसके पास पैसा होता है।